भैया बाइक तो बढ़िया लग रही, कितने की है भाई? कितने की है? हाँ कितना लग रहा हो आपको, कितने तक की होगी? होगी 10 से 1 लाख रुपए तक की। 25 लाख भैया, 25 लाख। 25 लाख की? सही में 25 की है। फिर तो हेलमेट भी 5-10 हजार का होगा। हेलमेट 5-10 हजार का है? हाँ भैया एक बार पकड़ के देखना दिखाओ। भाई। हेलमेट कम से कम 5-10 का ही होगा भैया। 5-10 का होगा। हाँ 1,25,000। तो मेरे हाथ में क्यों दे रहे भाई, ये मेरी तो एक्टिवा भी चले जाएगी।